जानवरों के कुछ ऐसे फनी मोमेंट जिन्हें देखकर आप अच्छी तरह से हंसोगे। ये मेंढक इस बीटल को खा ही रहा था, लेकिन बीटल तो मेंढक को ही उड़ा ले गया क्योंकि एक बीटल अपने से ज्यादा वजन वाली चीज को उठा सकता है। अभी ये लकड़बग्गा गेंडे पर हमला करने जा रहा था और तभी गेंडे ने जोर से अब इस मंकी को कहीं से ब्रेड का पैकेट मिल गया और इसने जैसे ही ब्रेड को खोला तो दूसरा बंदर झपटा मार के चला गया। सबके सब चोर हैं साले। इस मंकी ने डॉगू को डंडे से पीट दिया। फिर क्या, डॉगू ने फोन करके स्टेशन पर पूरी गैंग ही बुला ली।